जय श्री राम मेरे सभी प्यारे भाइयों को। देखिए आज हमारे पास जो भैया आए हैं वो अपनी डीजे लाइट लेके आए हैं। 60 बल्ब बाइसन की डीजे लाइट। भैया अपनी ट्रस्ट पे डीजे लाइट लगाते थे और देखिए वो खराब हो गई हैं भैया की। तो अब हम इन्हें ठीक करेंगे। देखिए हमारी शॉप पे डीजे लाइटें भी रिपेयर होती हैं। 60 बल्ब की पार लाइट हो, डीजे लाइट हो, स्टेज लाइट हो, सबकी रिपेयरिंग अवेलेबल है हमारे पास। अगर आपको भी अपनी डीजे लाइट रिपेयर करवानी हो तो शिव शक्ति इलेक्ट्रॉनिक्स पर आइए।